फैक्ट्स जो आपकी नॉलेज को और बढ़ा देंगे। नंबर 1, चंद्रमा पर सबसे पहले पानी की खोज भारत के चंद्रयान 1 मिशन ने की थी। नंबर 2, महाभारत का युद्ध कुल 18 दिनों तक चला था। नंबर 3, ताजमहल को बनाने में 22 साल लगे थे और इसमें 20,000 मजदूरों ने काम किया था। नंबर 4, भारत के जम्मू और कश्मीर में चिनाब नदी पर दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल बनाया गया है। नंबर 5, शून्य का आविष्कार भारत के महान गणितज्ञ आर्यभट्ट ने किया था।